ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نصر من الله وفتح قريب صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي رمضان الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ماہ رمضان المبارک میں ویسے ہر اتوار پورا سال ہر اتوار بعد نماز مغرب قرآن پاک کی تفسیر ہوتی ہے لیکن ماہ رمضان المبارک میں ہمارا ایک نیا شیڈیول ہوتا ہے کہ روزانہ فجر کی نماز کے بعد 10-12 منٹ 15 منٹ کا ایک درس ہو اور وہ مختلف ٹاپک پر ہوتا ہے گزشتہ سال صحابہ اکرام کی زندگی کے تعلق سے درس ہوتا تھا اس مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے تعلق سے سوچا تھا کہ اس پر درس ہوگا لیکن پھر کچھ لوگوں کے مشورے سے یہ طے ہوا کہ اسلام کے جو بہادر لوگ ہیں جتنے بھی سرکار سے لے کر کے آج تک کے جتنے بھی جسے ہم اسلامک ہیروز کہہ سکتے ہیں اسلام کے ہیرو ان کے تعلق سے ان کی حیات اور ان کی زندگی کے تعلق سے مختصر طور پر کچھ بیان کیا جائے روزانہ کسی نہ کسی ایک شخصیت کو لیا جائے گا جس پر کچھ باتیں بتائی جائے گی تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے کہ ہمارے اسلامی ہیرو کیا ہیں ہم نے دنیاوی نقلی مار دھاڑ اور لڑائی کرنے والے تو فائٹ کرنے والے ہم نے بہت دیکھے لیکن اصل حقیقت میں ہمارے ہیروز کون ہونے چاہیے کون ہیں اور جنہوں نے ریئل لائف میں فائٹ کیے یہ یعنی ایسے شخصیتوں کے تعلق سے ہم کچھ نہ کچھ انشاءاللہ روزانہ بیان کریں گے باقی ساری شخصیتوں کو لینے سے پہلے سب سے پہلی جو شخصیت اور جو سب سے بہادر شخصیت ہے جو سب سے بہادر ذات ہے وہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ساری بہادریاں آپ کے قدموں پر نثار ہیں سب سے زیادہ بہادر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو سارے اوصاف سارے اخلاق عطا فرمائے اور تمام اوصاف اور تمام اخلاق میں اللہ نے آپ کو سب سے افضل بنایا تو بہادری بھی ایک عادت ہے خلق ہے اور بہادری بھی ایک وصف اور ایک صفت ہے جو اللہ نے اپنے محبوب کو عطا فرمائی اور سب سے زیادہ عطا فرمائی کہ آپ سے بڑھ کر کسی کو عطا نہیں فرمائی بہادری ویسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث مبارکہ کے روشنی میں اگر دیکھا جائے تو بہادری کسے کہتے ہیں اگر سرکار کی حدیث کی روشنی میں دیکھا جائے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک راستے سے گزر رہے تھے سرکار نے دیکھا کہ کچھ صحابہ ایسے کسی بڑے سے پتھر کو چٹان کو ایسے دھکا دے رہے ہیں مار رہے ہیں زور لگا رہے ہیں ایک ایک کر کے لائن سے تو صحابہ نے کہا سرکار نے ارشاد فرمایا پوچھا کیا کر رہے ہو تو انہوں نے کہا ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس میں کتنی طاقت ہے ہم دیکھ رہے ہیں زور لگا کر کہ کس میں کتنی طاقت ہے کس میں کتنا دم ہے سرکار نے فرمایا یا میرے صحابہ سنو طاقتور اور بہادر وہ شخص نہیں ہے جو چٹان کو دھکا دے دے جو کسی چیز کو ادھر سے ادھر ہٹا دے بلکہ بہادر شخص وہ ہیں جو اپنے نفس پر کنٹرول کر لے یہ ماہ رمضان المبارک جو شروع ہوا ہے یہ بھی اپنے نفس پر کنٹرول کرنے کا مہینہ ہے اپنے نفس پر قابو کرنے کا مہینہ یہی وہ مہینہ ہے کہ جس میں ہم اپنی بہادری کو ناپ سکتے ہیں ہم اپنی بہادری کا امتحان اور ایگزام لے سکتے ہیں دیکھ سکتے ہیں کہ ہم کتنے بہادر ہیں ہم اپنے نفس پر کتنا کنٹرول رکھ سکتے ہیں کتنا قابو رکھ سکتے ہیں اور کتنے ہم پاورفل ہیں تو یہ ایک پاور یعنی ہمیں اس مہینے میں جاننے کو مل سکتی ہے بہرحال اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت سی احادیث ہے جس سے پتہ چلتا ہے کہ بہادری اور اصل طاقتور وہ بندہ ہے کہ جو غصے کے وقت اپنے آپ پر قابو پالے جو اپنے نفس پر قابو پالے تو وہ صحیح میں بہادر صحیح معنوں میں بہادر وہ ہے لیکن اصل یعنی کہ جنگ وغیرہ کے موقع پر دیکھا جائے یا اور یعنی کہ دلیری ہم جسے کہہ لیں جسے ہم آج کل کی لینگویج میں ڈیرنگ کہتے ہیں تو یہ ڈیرنگ یہ دلیری یہ بہادری یہ ہمت یہ یعنی کہ اگر دیکھا جائے تو یہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں سب سے زیادہ موجود ہے آپ دیکھیں کہ مکہ مکرمہ میں جب اللہ نے اپنے محبوب کو چنا اے محبوب یعنی حکم دیا اے محبوب اب وقت ہو گیا ہے آپ کو دعوت دینی ہے تو اسلام کی دعوت پیش کرنا سرکار تنے تنہا ہے پورے اہل مکہ کفار قریش ہیں کوئی آپ کا ساتھی نہیں کوئی دوست نہیں ہے اور اس ماحول میں کھڑے ہو کر
उनके खिलाफ, उनके अगेंस्ट में बोलना, जिसकी तुम पूजा करते हो बेकार, जिसकी तुम इबादत करते हो छोड़ दो, मैं जिसको कहता हूँ उसकी इबादत करो, मैं जिससे कहता हूँ उसकी इबादत, यानी मेरे कहने से एक अल्लाह को मान लो, बाकी सबको भूल जाओ। तुम पूरी ज़िंदगी 50 साल के हुए तो 50 साल तक, 40-30 साल के हुए तो तब तक, 20-25 साल के हुए तो तब तक तुमने जिसको पूजा, जिसको माना और जिसे अपना हाजत रवा समझा, जिसे सब कुछ माना, जिसके सामने अपनी पेशानी को झुका दिया, अब उसे भूल जाओ। अब उसे पूजना है, उसे इबादत करनी है, जिसके बारे में मैं कहता हूँ, जिसे मैं बताता हूँ। तो अब ऐसा ये ऐलान करना और लोगों को उनके माबूदों के माबूदों से हटाकर, आज हमारा हाल यह ना कि अगर एक बंदा है जिसका अकेले घर है, तनहा घर है, एक ऐसी बस्ती में जो गैर मुस्लिमों की बस्ती और उसमें उसका तनहा मकान है, तो बंदा मसलहत के साथ रहता है, बता यार यहाँ मेरा अकेला घर है ना, तो क्या करना पड़ता है, क्या चलाना पड़ता है, क्या ऐसा नहीं करना पड़ता, ऐसा करना पड़ता है, वैसा करना, ये यानी कि वो अपनी मजबूरियाँ बयान कर रहा होता है कि यार मेरा इस बस्ती में अकेला घर है तो मुझे ऐसे रहना पड़ता है या मुझे ऐसा करना पड़ता है ना, मुझे तो इसमें भी शिरकत करनी पड़ती है, मुझे उसमें भी जाना पड़ता है, मुझे ये भी करना पड़ता है, वो अपनी मजबूरियाँ गिनवा रहा होता है चूँकि मैं अकेला हूँ। लेकिन यहाँ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले हैं, तने तनहा हैं, है ना, रब की ज़ात पर भरोसा, अल्लाह की ज़ात ही पर एतमाद और तवक्कुल है, और अल्लाह के रसूल ऐलान फरमाते हैं, ए लोगों सबको जमा किया और पहली जो दावत पेश की है तौहीद की, और वो ये, ए लोगों ये बताओ, अगर मैं तुमसे ये कहूँ कि इस पहाड़ के उस पार एक ख़तरनाक लश्कर मौजूद हैं जो अनकरीब आने वाला है और पूरे शहर मक्का को तबाह बर्बाद कर देगा, मेरी बात मानोगे? सारे ऐसे पहाड़, सरकार पहाड़ के ऊपर खड़े हैं, बाकी सारे ऐसे नीचे खड़े हैं, सरकार फरमाते पहाड़ के इस तरफ, अगर मैं कहूं कि ऐसा लश्कर है, मानोगे? सब ने कहा बिल्कुल, आप कहेंगे तो मान ही लेंगे, आप कहोगे तो मान, इसलिए कि आप तो सादिक हैं, आप तो अमीन हैं, आज तक हमने आपको कभी झूठ कहते हुए सुना नहीं, आप कहोगे बिल्कुल मानेंगे। सरकार फरमाते हैं लश्कर तो नहीं है, लेकिन मेरे कहने से लश्कर मान सकते हो तो मेरे कहने से एक अल्लाह को भी मान लो। अब जब ये दावत पेश किया तो सबसे पहली जो मुखालिफत हुई आपकी, वो आपके रिश्तेदार की तरफ से, वो था अबू लहब। अबू लहब आगे बढ़ा और उसने कहा, ए मोहम्मद मौसल्ला, उसके जो कलमात थे ना, है ना, वो ये कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुमने ये बकवास सुनाने के लिए हमको बुलाया था, ये बकवास सुनाने हमको बुलाया, हमारा टाइम बर्बाद कर दिया, वक्त बर्बाद किया, है ना, तो पागल हो गया, ऐसा वैसा बुरा भला कहा, चले। अब हाल ये है कि सरकार ने ये डेयरिंग की है, ये बहादुरी, ये ताकत दिखाई, ये जुरात और दिलेरी दिखाई कि पूरे अहले मक्का आपके अकीदे के ख़िलाफ़ है, लेकिन सरकार ने ऐलान फरमाया। उसके बाद अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों में दावत देना शुरू किया तो कोई आपके साथ नहीं है। फिर हज़रतुल कुबरा ईमान ले आई, हज़रत अली बाद में ईमान ले आए, अबू बकर सिद्दीक ईमान ले आए, ये सारे लोग, ये 3-4 लोग हैं या 5-6 लोग हैं जो ईमान ले आए, लेकिन अभी ये सारे लोगों को सरकार ने कहा अभी तुम खामोश, है ना, छुप कर, ज़्यादा शो नहीं करना, इसलिए कि फिर अजियत दिए जाओगे, मारा पीटा जाएगा, ठीक है। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो जाते हैं, दावतें देते हैं, इस्लाम की दावत पेश करते हैं। इसी तरह से ये तो दावत का इब्तदाई दौर था, फिर आप पर तरह तरह की मुसीबतें आईं, आपको सताया गया, लेकिन फिर भी आप साबित कदम रहे। आपने ये नहीं कि यार इतना मारा जा रहा है, मुझे लहूलुहान कर दिया जाता है, कांटे बिछाए जाते हैं, मुझ पर ओझड़ी रख दी जाती है, मुझे सताया जा रहा है, चलो छोड़ो, इनको नहीं समझाना या इनके दरमियान काम नहीं करना, नहीं, अल्लाह के रसूल ने बहादुरी के साथ उनके दरमियान दावत का काम किया। ताइफ गए, वहाँ पत्थर मारे गए, आपको पूरा लहूलुहान किया गया, आपके पीछे छोटे छोटे बच्चे लगा दिए गए जो पागल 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 ऐसे कहते कहते यानी आपको पत्थर मारते जा रहे थे, लेकिन सरकार ने फिर भी अपना काम नहीं छोड़ा है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और ये बहादुरी, इससे भी बढ़कर बहादुरी फिर ये दिखाई कि फरिश्ता हाजिर हो गया, या रसूलल्लाह ताइफ वालों ने आपको सताया, आपकी दिल शिकनी हुई, आप मुझे हुक्म दीजिए, ये दो पहाड़ ताइफ हैं, दो पहाड़ हैं, या रसूलल्लाह हुक्म दीजिए, मैं दोनों पहाड़ों को मिला देता हूँ, ताइफ वालों का कचुम्बर, ये बस्ती का नाम और निशान मिट जाएगा, मैं दोनों पहाड़ मिला देता हूँ अगर आप हुक्म दें तो। सरकार ने फरमाया, ए फरिश्ते रहने दे, रहने दे, इसलिए कि ये वो लोग हैं जो मुझे नहीं जानते, लेकिन मुझे उम्मीद है कि इन्हीं की नस्लों में ईमान आएगा,
ये एक दिन इस्लाम ले आएंगे। तो सरकार ने मुआफ़ भी कर दिया, तो अपने ऊपर जुल्म करने वाले को मुआफ़ करना ये बहुत बड़ी बहादुरी का काम है, ये बड़ी जुरत और है ना इस्तेकामत का काम है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बहादुरी भी दिखाई। जंग के मौक़ों पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 27 जंगों में शिरकत फरमाई, 27 जंगों में, 45 सरिया हैं। अब ये गजवा, एक है गजवा और एक है सरिया। गजवा उसे कहते हैं जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बज़ात खुद तशरीफ़ ले गए हों, जिस जंग में शरीक हों उसे गजवा कहते हैं, और उसी की जमा गजवात है, उसका प्लूरल बहुवचन गजवात है, और एक हो तो गजवा। इसी तरह सरिया, सरिया वो कि सरकार खुद तशरीफ़ नहीं ले गए लेकिन अपनी यानी सहाबा को भेजा कि भाई तुम जाओ, कभी 15 आदमी को भेज दिया, कभी 25, कभी 35, कभी 100 आदमी, 200 आदमी भेज दिया किसी बस्ती की जानिब या किसी लोगों की जानिब, कौम की जानिब। तो ये है सरिया, इसी की जमा प्लूरल बहुवचन सरियात। तो ये है सरिया। बहरहाल तो अल्लाह के रसूल के जो गजवात हैं वो 27 हैं, यानी 27 ऐसे सफ़र हैं कि जिसमें सरकार बज़ात खुद तशरीफ़ ले गए, चाहे उसमें जंग हुई हो या ना हुई हो, लेकिन सरकार तो इरादे से निकले थे, सरकार जंग के इरादे से निकले तो उसे गजवा कहा जाएगा। तो 27 गजवात हैं जिनमें से 9 गजवात ऐसे हैं जिसमें जंग हुई, बाकी किसी में जंग नहीं हुई है, सिर्फ 9 गजवात ऐसे कि जिसमें जंग हुई है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब जंग हुई है तो वहाँ भी सरकार ही सिपा सालार हुआ करते थे, आपने जंग की भी है, जंगों में शिरकत भी की, आप ज़ख्मी भी हुए हैं। और जब कभी एक दो मौके ऐसे भी आए, दो मौके ऐसे आए कि जब सहाबा भागे, जब सहाबा ने साथ छोड़ा, उस मौके पर मैदान जंग में अल्लाह के रसूल साबित कदम रहे। ऐसा नहीं कि जब सब भाग गए तो चलो भाग लो, नहीं, अल्लाह के रसूल वहीं पर रहे, आप सहाबा को पुकारते रहे, बुलाते रहे, लेकिन किसी ने आपकी आवाज़ सुनी नहीं, इतना ज़्यादा शोर था कि किसी को सुनाई नहीं दे रहा था। लेकिन बहरहाल सरकार तब भी साबित कदम रहे, आप ज़ख्मी हुए, लहूलुहान हुए, चेहरा लहूलुहान हुआ। आपके ज़ख्मों की अगर तफसील देखी जाए तो आपने लोहे की टोपी पहनी हुई थी, है ना। तो एक बंदे ने इब्ने कुमा एक ऐसा बंदा कि जिसने आपके सर पर वार किया, जिसकी वजह से आपकी ये खुद की यानी लोहे की जो टोपी थी, खुद जिसे कहा जाता है, वो ऐसे धंस गई कि सर फूट गया, सर ज़ख्मी हो गया और खून जारी हो गया आपके सर से, और सर से खून बह रहा था तो पूरे चेहरे पर खून ही खून था, और वो लोहे की टोपी का ये एक यानी कि यहाँ से आता ना ऐसे लगा हुआ, तो वो आपके रुखसार में ऐसे धंस गया कि जिसे दांत से पकड़ कर खींच के निकालना पड़ा। वो जंजीरें जो लटकती थी वो ऐसी धंस गई थी आपके रुखसार में कि दांत ऐसे निकाल रहे तो निकल नहीं रही थी, और दांत से पकड़कर एक सहाबी ने खींच कर निकाला। हज़रत फातिमा जहरा यानी हज़रत अली पानी ढाल में पानी भर भर के ला रहे थे और सरकार पर पानी डाल रही थी और ज़ख्म धो रहे थे, लेकिन ज़ख्मों से खून रुकने का नाम नहीं ले रहा था। तो फिर हज़रत फातिमा जहरा ने चटाई जलाई और चटाई जलाकर उसकी राख सरकार के ज़ख्मों पर भर दी, तब जाकर आपका खून रुका, वरना तो खून रुक नहीं रहा था। लेकिन इन हालात में भी सरकार ने मैदान जंग नहीं छोड़ा है, मैदान जंग छोड़कर आप कहीं नहीं गए, आप जंग उहद में भी मैदान उहद में बरकरार और साबित कदम रहे, है ना। हज़रत मालिक इब्ने सिनान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ये वो सहाबी हैं, इस मौके पर सरकार का जब खून रुक नहीं रहा था, जारी था, बहता ही जा रहा था, तो वो थे कि जिन्होंने आपका खून चूस चूस कर पी गए थे, यानी वो जितना भी खून निकलता था वो सब चूसते जाते और पीते जाते थे, है ना। सरकार यानी था ये कि भाई चूस कर मुँह लेकर फिर थूक देना है, कुल्ली कर देनी है, बाहर निकाल देना, लेकिन उन्होंने इसे गवारा नहीं किया और वो सारा खून पी गए, और सरकार के खून का एक कतरा भी ज़मीन पर नहीं गिरा, एक कतरा भी ज़मीन पर नहीं गिरा। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत जिब्रील अमीन को भेजा था, सरकार का खून ज़मीन पर गिरे उससे पहले जिब्रील अमीन ने उसे समेट लिया है, उसे महफूज कर लिया, है ना। बहरहाल तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मौके पर भी आपने बहादुरी का मुजाहरा किया। इसी तरह से एक मौका यानी कि जंग हुनैन का था, वहाँ भी पहले यानी कि मुसलमानों को शिकस्त हुई, और शिकस्त की वजह सिर्फ ये थी, हारने की वजह और भागने की वजह सिर्फ ये थी कि मुसलमानों ने जब कुफार को देखा, मुसलमान बहुत ज़्यादा तादाद में थे, जब उन्हें देखा उन्होंने कहा ये इतने से, हम थोड़े थे ये ज़्यादा थे, तब जीत गए, आज तो ये थोड़े हैं हम बहुत हैं, तब तो जीतना ही है, फतह होनी है, तो हार गए। इस वजह से हार गए कि अपने ऊपर भरोसा किया कि हम तो बहुत ज़्यादा, तादाद देखी तो हार गए। स्टार्टिंग में यानी कि हार हुई,
उस वक्त सारे सहाबा इधर उधर भागे, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर भी साबित कदम रहे जंग हुनैन में भी, और वहाँ साबित कदम रहे। फिर दोबारा आपने ऐलान करवाया और लोगों को अपने झंडे तले जमा करवाया, फिर दोबारा सहाबा जमा हुए, सरकार ने फिर हमला किया और फिर फतह हो गई। बहरहाल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर मामले में बहादुर थे, अपने नफ्स पर काबू पाने में भी और मैदान जंग में भी गुस्से को पी जाने में भी, हर एतबार से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहादुर थे। आपकी जुरत को सलाम। अल्लाह तबारक व तआला हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे हसना पर चलने की तौफीक अता फरमाए, है ना। एक यानी कि बात जो हमेशा हमारे लिए कही जाती है वो ये कि अल्लाह के रसूल के अखलाक बहुत उम्दा, बड़े अफजल व आला थे। तो आला अखलाक में सिर्फ इतना बताया जाता है कि आप सब्र करते थे, आप बर्दाश्त करते थे, आप सबसे सबको माफ़ कर देते थे, सबके साथ अच्छा सलूक करते थे, सारी बातें ठीक है, लेकिन सरकार के अखलाक में तलवार उठाना भी है। अल्लाह के रसूल के अखलाक में तलवार उठाना भी, जहाँ माफ़ करना रसूलुल्लाह के अखलाक हैं, वहीं जब ज़रूरत पड़े तो तलवार उठाना ये भी रसूलुल्लाह के अखलाक हैं, है ना। हाँ, तो कहने की बात यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज़्यादा बहादुर थे। आज हमने पहले दिन ये अल्लाह के रसूल की बहादुरी का जिक्र किया, इसी तरह इंशाअल्लाह रोज़ाना फजर की नमाज़ के बाद हम किसी न किसी एक शख्सियत, बहादुर शख्सियत के ताल्लुक से इंशाअल्लाह बयान करेंगे। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।